मुँह देख मैं ये फल लेके आया हूँ, चलो इसे खाते हैं। अबे सालो ला लड़की, इस स्टूल पर मैं बैठूंगा। अबे यह छोटा सा नाला, इसे तो मैं ऐसे ही पार कर जाऊंगा। अबे चल पिंकी साथ में फोटो खींचते हैं। अबे और भाई बबलू क्या कर रहा है? अबे साल आज तो तुझसे बदला लेके ही रहूंगा। अबे साल दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।